अब अगर आप एक बजट गेमर के कैटेगरी से हो तो आप लोगों को तो पता ही होगा भाई, AMD के CPU के प्राइसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है पहले के कंपैरिजन में। एंड उसके बाद हमारे पास भाई एक ही ऑप्शन बचता है, हमारी ब्लू टीम जो कि है इंटेल। अब अभी के टाइम पे इंटेल के जो दो प्रोसेसर है वो काफ़ी ज़्यादा चर्चे में है। पहला जो हमारा इंटेल का 10100F है जो कि i3 प्रोसेसर है, एंड जो दूसरा हमारा इंटेल का है 10400F जो कि i5 प्रोसेसर है। ये दोनों प्रोसेसर्स काफ़ी चर्चे में है। इनफैक्ट ये दोनों प्रोसेसर्स को अभी लोग यार वैल्यू फॉर मनी CPUs कह रहे हैं। अब उसका रीजन ये है कि भाई ये आपको ऑलमोस्ट सिमिलर कोर्स एंड थ्रेड्स ऑफर करवा रहे हैं जितना कि आप लोगों को AMD ज्यादा प्राइसेस पे दे रहा है। तो उसकी वजह से भाई ये दोनों जो CPUs है ना यार, फिलहाल के टाइम पे यार वैल्यू फॉर मनी का टैग लेके बैठे हुए हैं। और आप लोग यार काफी दिनों से कह रहे थे कि भाई 40,000 रुपए में एक इंटेल 10100F को लेके एक बढ़िया सा गेमिंग PC बनाओ जिसके साथ में हम यार आराम से 1080p पे यार 60+ FPS पे मस्त मक्खन वाली गेमिंग कर सके। तो ये लो आप लोगों ने कहा और मैं लेके आ गया आज ये वाला वीडियो। आज की इस वाली वीडियो में मैं 40,000 रुपए में काफी बेहतरीन PC बनाने वाला हूँ, वो भी हमारे इंटेल के i3 10100 को लेकर। तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हो और अगर आपको भी पसंद है इस तरह के PC रिलेटेड वीडियोस तो कर कह रहे हो यार फटाफट से हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। जो आपको नीचे सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उसको दबा के, एंड उसके बगल में जो बेल नोटिफिकेशन आइकन है वो घंटा, उसको भाई ऐसे मंदिर में जब जाते हो तो घंटा बजाते हो ना, तो उसको उसी तरह बजा के ऑल पे रख के जाना, मतलब बेल नोटिफिकेशन को ऑल पे रख देना। उससे होगा ये कि फ्यूचर में मैं इस तरह की या फिर फ्यूचर में इस चैनल के ऊपर कोई भी वीडियो डालूंगा आपको जो हमारे यूट्यूब बाबा है भेज देंगे उसकी इंस्टेंट नोटिफिकेशन। सो बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज की वीडियो। बट बिफोर दैट दिस वीडियो स्पॉन्सर्ड बाई keysclub.in। अगर आप सस्ते में विंडोज की जेन्युइन OEM या फिर रिटेल की परचेस करना चाहते थे तो आप इनकी साइट को चेकआउट कर सकते हो। यहाँ पे आपको OEM की 750 रुपीज़ एंड विंडोज 10 प्रो की रिटेल की 1350 रुपये में देखने मिल जाती है। एंड अगर आप मेरा कूपन कोड यूज करते हो जो कि है TC250 तो आपको एडिशनल डिस्काउंट भी देखने मिल जाएगा। एंड इसकी वेबसाइट की लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन एंड फर्स्ट पिन कमेंट में देखने मिल जाएगी। अब देखो 30 से 40,000 रुपए का ये जो बजट होता है ना भाई, ये एक स्वीट स्पॉट आप इसको कह सकते हो, क्योंकि ज्यादातर लोग यार इस वाले बजट में रहकर ही अपना PC बिल्ड करते हैं। एंड अगर आप आज के टाइम पे 40,000 रुपए अपने PC के ऊपर इन्वेस्ट करते हो ना, तो आप लेटेस्ट मॉडर्न AAA टाइटल्स को यानी लेटेस्ट गेम्स को आराम से 1080p 60 FPS पे खेल सकते हो बिना किसी लैग के। अब ये वाला जो गेमिंग PC मैं बना रहा हूँ, ये बना रहा हूँ मैं संदीप भाई के लिए जो कि पटना से रहने वाले हैं। सो थैंक यू ब्रो हमसे PC बिल्ड करवाने के लिए। एंड गाइस अगर आप भी PC बिल्ड करवाना चाहते हो तो आप मेरी इंस्टाग्राम ID पे मुझे कांटेक्ट कर सकते हो जो कि आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। एंड यहाँ पे भी डाल दूंगा जो कि है टेक कम्युनिटी इंडिया, यहाँ मुझे आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हो। अब जैसा कि मैंने आप लोगों को ऑलरेडी बता ही दिया, इस वाले PC में मैं यूज करने वाला हूँ एक इंटेल का i3 प्रोसेसर जो कि हमारा 10100F। अब ये इंटेल का 10th जनरेशन का CPU है। यहाँ पे आपको 4 कोर एंड 8 थ्रेड्स देखने मिल जाते हैं, मतलब ये क्वाड कोर CPU है। एंड यहाँ पे आपको अप टू 4.3 गीगाहर्ट्ज तक की बूस्ट क्लॉक्स देखने मिल जाती है जो कि बढ़िया है यार एक क्वाड कोर CPU के लिए। एंड गाइस इस वाले CPU में हमको इंटेल की टर्बो बूस्ट 2.0 टेक्नोलॉजी का भी सपोर्ट देखने मिल जाता है। एंड ये वाले CPU का जो पावर कंजप्शन है वो भी काफी कम है। तो अगर इस वाले बिल्ड में हम एक 450 वोल्ट का भी PSU लगाएंगे तो हमारा काम आराम से चल जाएगा। अब ये वाला जो प्रोसेसर है इसको अभी के टाइम पे आप आराम से 7,000 से लेके 7,500 रुपए, मतलब 7,000 से लेके 7,500 रुपीज में आराम से परचेस कर सकते हो। सारे ही पार्ट्स की लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। तो इन केस अगर आप खुद बिल्ड करना चाहते हो तो Amazon वाली लिंक से परचेस कर सकते हो एंड उससे हमारे चैनल को थोड़ा सा सपोर्ट भी मिल जाएगा। नाउ ग्राफिक कार्ड के लिए यहाँ पे हमने यूज किया है कि Inno3D की तरफ से आने वाला 1650 सुपर। अब अगर आप चाहो तो भाई अदर ब्रांड का भी ले सकते हो, बट अगर आप Inno3D का परचेस करते हो तो यहाँ पे आपको 400-500 रुपए और डिस्काउंट देखने मिल जाएगा अदर ब्रांड्स के कंपैरिजन में। एंड जो परफॉर्मेंस आपको देखने मिलती है वो ऑलमोस्ट सिमिलर मिलती है। तो इसके लिए हमने Inno3D का लिया है। एंड अगर आप चाहो तो Zotac का, गीगाबाइट का या फिर आप MSI का भी लगा सकते हो। ब्रांड प्रेफरेंस टोटल आप लोगों के ऊपर छोड़ता हूँ, देख लेना आपको जिस ब्रांड का सस्ता मिल रहा हो आप उस वाले ब्रांड का GPU कंसिडर कर सकते हो। अब ये वाले GPU में आपको GDDR6 वाली 4GB की VRAM देखने मिल जाती है। एंड ये वाला जो ग्राफिक कार्ड है इसके बारे में आप लोगों को ज़्यादा बताने की जरूरत ही नहीं है, काफ़ी बेहतरीन ग्राफिक कार्ड है। 15,000 के आसपास अगर आपका बजट था तो आप आंख बंद करके ये वाला GPU कंसिडर कर सकते हो। काफ़ी बेहतरीन लेवल की आपको गेमिंग परफॉर्मेंस ऑफर करवा देता है। अब गाइस इस वाले बिल्ड को थोड़ा सा फ्यूचर प्रूफ बनाने के लिए इस वाले बिल्ड में हम H410 की जगह एक B460 मदरबोर्ड यूज करेंगे, क्योंकि दोनों में जो प्राइस डिफरेंस पड़ने वाला है वो 2 से 3,000 का पड़ेगा। बट अगर आप अभी 2 से 3,000 रुपए एक्स्ट्रा लगा देते हो ना, तो फ्यूचर में आप इस वाले बिल्ड में आराम से एक i5 10400F लगा सकते हो या फिर उससे कोई बेहतर प्रोसेसर लगा सकते हो। एंड अगर आप एक H410 लेते हो ना, तो आपके पास यार फ्यूचर में वेराइटी ऑफ ऑप्शंस नहीं रहते हैं जिनके ऊपर आप अपग्रेड कर पाओ। एंड जो हमारा मदरबोर्ड है इसमें हमको काफी अच्छे खासे फीचर्स भी देखने मिल जाते हैं। अब इस
वाले बिल्ड में हम यूज करने वाले हैं MSI की तरफ से आने वाला एक B460MA Pro मदरबोर्ड। अब ये वाला जो मदरबोर्ड है इसको आप अभी के टाइम पे 7000 से लेके 7500 रुपीज में परचेस कर सकते हो। ऑनलाइन की बात कर रहा हूँ, अगर आप ऑफलाइन देखोगे तो आपको उससे भी कम प्राइसेस पे मिल जाएगा। एंड ये वाले मदरबोर्ड की कुछ की फीचर्स की बात करें तो यहाँ पे आपको NVMe SSD का सपोर्ट भी देखने मिल जाता है। साथ साथ में यहाँ पे आपको 2 रैम स्लॉट्स देखने मिल जाते हैं एंड इसका जो VRM सेक्शन है वो भी ठीक ठाक सा है। एंड साथ साथ में ये भी बता देता हूँ, जो ये हमारा i3-10100F है ये एक लॉक्ड CPU है, मतलब आप इसको चाहकर भी ओवरक्लॉक नहीं कर सकते हो। तो ये बिल्कुल भी मत सोचना कि भाई फ्री में आप एक्स्ट्रा परफॉर्मेंस इसमें निकाल लोगे ओवरक्लॉक करके, तो ये पॉसिबल नहीं है। अब जैसा कि आप लोगों को पता है इंटेल के जो अभी CPUs आते हैं ना भाई, वो हाईयर फ्रीक्वेंसी वाले रैम को ज़्यादा फेवर नहीं करते हैं। अब ये जो हमारा i3-10100F है इसमें आपको खाली 2666 मेगाहर्ट्ज तक का ही रैम सपोर्ट देखने मिलता है। मतलब अगर आप इसमें ज़्यादा फ्रीक्वेंसी वाली रैम लगाओगे तो भाई वो डाउन क्लॉक होकर उतने ही मेगाहर्ट्ज पे चलेगा जितना कि यहाँ पे आपको सपोर्ट देखने मिलता है। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि भाई जितना आपका प्रोसेसर डिमांड कर रहा है उतनी ही रैम दो। एक्स्ट्रा रैम दे के मतलब क्या है, आपके पैसे वेस्ट ही होने वाले हैं। तो उस चीज़ को ध्यान में रख के हम इस वाले बिल्ड में यूज़ करने वाले हैं 2666 मेगाहर्ट्ज वाली रैम 8 GB की सिंगल स्टिक। ये वाली जो रैम है भाई इस पे आपको हीट सिंक वीट सिंक देखने तो नहीं मिलती है, बट अगर आप चाहो तो आप HyperX Fury की रैम यूज़ कर सकते हो जिसमें आपको डिसेंट सी हीट सिंक्स देखने मिल जाती है। एंड मैंने विदाउट हीट सिंक वाली रैम इसलिए यूज़ की है क्योंकि इस वाले रैम को हम ओवरक्लॉक तो करेंगे नहीं, तो भाई हम इस वाले रैम को स्टॉक फ्रीक्वेंसी पे ही यूज़ करने वाले हैं। एंड ये वाला जो रैम है भाई कंपेरेटिवली हमको थोड़ा सा सस्ता मिल जाता है। इस वाले रैम की प्राइस की बात करूँ तो भाई ये वाले रैम को आप 2200 से लेके 2400 रुपीज़ में आराम से परचेस कर सकते हो। इसकी भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन सेक्शन में मिल जाएगी। अब स्टोरेज के लिए इस वाले बिल्ड में मैंने 240 GB की एक M.2 SSD लगाई है जो कि WD की तरफ से आती है। एंड अगर आप चाहो तो नॉर्मल वाली SSD भी लगा सकते हो, बट मैंने तो इस वाले बिल्ड में M.2 SSD लगाई है WD की तरफ से 240 GB की, जिसकी प्राइस की बात करूँ तो 2600 रुपीज़ में आप आराम से इसको परचेस कर सकते हो। एंड ये वाली जो SSD है इसमें रीड एंड राइट स्पीड्स काफ़ी डिसेंट सी देखने मिल जाती है। एंड इस वाले SSD में मैं विंडोज इंस्टॉल करके देने वाला हूँ संदीप भाई को। एंड गेम्स वेम्स इंस्टॉल करने के लिए मैंने 1 TB की इनको हार्ड ड्राइव लगा के दी है। एंड अगर आप चाहो तो सीगेट की भी परचेस कर सकते हो। दोनों ही हार्ड ड्राइव ऑलमोस्ट सिमिलर है, जो सस्ती मिली आप वो ले लेना, बट एक चीज ध्यान देना 7200 RPM वाली हार्ड ड्राइव ही लेना। एंड हार्ड ड्राइव के प्राइसेस की बात करूँ तो 3000 से लेके 3500 रुपीज़ में आपको आराम से देखने मिल जाती है। अब जैसा कि मैंने आप लोगों को वीडियो में पहले बताया था, जो हमारा प्रोसेसर है वो भी 65 वोट का है एंड जो हमारा ग्राफिक कार्ड है वो भी ज़्यादा पावर हंग्री नहीं है, मतलब दोनों ही ज़्यादा पावर कंज्यूम नहीं करते हैं। तो हम यहाँ पे एक एंटेक का PSU यूज़ करेंगे। अब ये वाला जो PSU है ये एंटेक का 450 वोट का PSU है। 80+ स्टैंडर्ड रेटिंग के साथ आता है। ब्रीडेड केबल्स देखने मिल जाते हैं, हालांकि इसमें आपको सारे फ्लैट केबल्स देखने मिलते हैं, तो आप केबल मैनेजमेंट काफ़ी अच्छी तरह से कर सकते हो। एंड मैं आप लोगों को सजेस्ट करूंगा कि भाई इस वाले PSU के साथ आप एक मस्त ब्लैक कलर की ऐसे जिप टाई यूज़ करो। उसके बाद आपका जो केबल मैनेजमेंट है वो काफ़ी अच्छे तरह से हो जाता है एंड आपको जो ओवरऑल बिल्ड निकल के आता है वो काफ़ी नीट एंड क्लीन निकल के आता है। अब PSU के प्राइस की बात करूँ तो ये वाला जो PSU है इसको आप आराम से 2500 से लेके 3000 के बीच में परचेस कर सकते हो। इसकी जो प्राइजेस है भाई ऊपर नीचे होती रहती है, तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहाँ से जाके आप चेकआउट कर सकते हो। एंड हाँ, ये जरूरी नहीं है कि भाई आप सेम ही ब्रांड का PSU यूज़ करो, मैं भी यूज़ कर रहा हूँ इसके लिए। अगर आप चाहो तो आप कूलर मास्टर का लगा सकते हो या फिर आप कॉर्सेर का भी PSU लगा सकते हो। एंड हाँ, अगर आप अभी PSU पे चिप आउट करोगे ना तो फ्यूचर में आप अच्छा ग्राफिक कार्ड नहीं लगा पाओगे, ना ही आप प्रोसेसर पे अपग्रेड कर पाओगे। तो मैं आपको यही सजेस्ट करूंगा कि PSU पे आप बिल्कुल भी चिप आउट मत करो, एक डिसेंट ब्रांड का PSU लो, ताकि फ्यूचर में अगर आप ग्राफिक कार्ड या फिर प्रोसेसर अपग्रेड करना चाहो तो आप इसी वाले PSU के साथ रहकर आराम से वो भी कर सको। नाउ एट दी एंड कैबिनेट के लिए इस वाले बिल्ड में मैंने यूज़ किया एक सस्ता सा कैबिनेट जो कि एंटी स्पोर्ट्स वालों ने अभी लॉन्च किया है 120 AG, हालांकि कुछ टाइम पहले लॉन्च किया था। ये वाला जो केस है एक ठीक ठाक सा केस आप इसको कह सकते हो। अब इसमें आपको पीछे की तरफ एक 120 mm का नॉर्मल फैन देखने मिल जाता है एग्जॉस्ट के लिए, तो उसकी वजह से एयर फ्लो है जो मेंटेन रहता है। हालांकि बिल्ड क्वालिटी यहाँ पे आपको उतने डिसेंट लेवल की नहीं मिलेगी। एंड फ्रंट की बात करूँ तो यहाँ पे आपको थोड़े बहुत लाइटनिंग इफेक्ट्स भी देखने मिल जाते हैं, जिसकी वजह से ये वाला जो केस है 2000 का केस तो बिल्कुल भी नहीं लगता है। मतलब 2000 रुपये में यार काफ़ी अच्छी खासी वैल्यू आपको ऑफर करवा देता है। हालांकि बिल्ड क्वालिटी उतने अच्छी नहीं है, बट फिर भी फीचर वाइज काफ़ी फीचर रिच केस है। इस वाले कैबिनेट के अंदर आपको एक PSU सराउंड भी देखने मिल जाता है। एंड एट दी एंड पीछे की तरफ आपको केबल मैनेजमेंट के लिए भी ठीक ठाक सा अच्छा खासा स्पेस देखने मिल जाता है, तो केबल मैनेजमेंट भी काफ़ी अच्छे लेवल की हो जाती है।
तो इसी के साथ जो हमारा ओवरऑल बिल्ड है वो कंप्लीट हो जाता है एंड इसकी ओवरऑल कॉस्ट आपको 40,000 के अराउंड पड़ेगी। हो सकता है अगर आप सारे पार्ट्स ऑनलाइन परचेस करो तो 1-2 हज़ार रुपये का डिफरेंस आएगा, 1-2 हज़ार रुपये आपको महंगा पड़ेगा, बट फिर भी प्राइस को कंसिडर करो तो आपको काफ़ी अच्छे खासे लेवल की गेमिंग करवा देता है। एंड साथ साथ में अगर आप इसी बिल्ड के साथ रहकर थोड़े बहुत पैसे बचाना चाहते हो तो आप 1650 सुपर की जगह RX 570 लगा सकते हो, जो कि आपको 3,000 रुपये चीपर मिल जाएगा, यानी कि आपको 3,000 रुपये वहाँ पे सेव हो जाएंगे। एंड अगर आप थोड़े बहुत और पैसे बचाना चाहते हो तो एक B460 की जगह आप H410 मदरबोर्ड का भी यूज कर सकते हो। एंड अगर आप H410 लगाओगे तो सीधा सीधा आपके 2,000 से लेके 2,500 रुपये उसमें भी बच जाएंगे। एंड उसके बाद ये वाले बिल्ड की आपको ओवरऑल कॉस्ट अराउंड 35,000 रुपीज़ पड़ेगी। एंड 35,000 रुपीज़ में भी आप इससे काफ़ी अच्छी लेवल की गेमिंग कर सकते हो। एंड अगर आप चीप आउट नहीं करना चाहते, जो पार्ट्स मैंने यूज़ किया आप सेम टू सेम पार्ट्स यूज़ करना चाहते हो, तब तो भाई आपको और भी अच्छी लेवल की गेमिंग करवा देगा। तो बस गाइस ये थी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो ये वाली पसंद आई होगी। एंड आई नो आप लोग सोच रहे हो कि भाई ने बेंचमार्क्स तो दिखाए नहीं यार, तो ये वाला पीसी मैंने जल्दी जल्दी बना के भेज दिया क्योंकि भाई को थोड़ा सा ज्यादा अर्जेंट था, संदीप भाई को, तो उसकी वजह से भाई मैं इस वाले बिल्ड का बेंचमार्क्स निकाल नहीं पाया। बट डोंट वरी गाइस, सेम पार्ट्स के साथ एक और बिल्ड का ऑर्डर मेरे पास अभी आ रखा है, तो यार मैं बेंचमार्क्स इस बार तो डेफिनेटली मैं निकाल के ही पीसी शिप करूंगा। तो आप लोगों को यार इसी चैनल के ऊपर यार आने वाले दिनों में इस वाले पीसी बिल्ड की बेंचमार्क्स वीडियो भी देखने मिल जाएगी। एंड इस बार तो यार मैं काफी सारे गेम्स टेस्ट करने वाला हूं, तो अगर आप वो वाली वीडियो मिस नहीं करना चाहते हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, नीचे जो आपको सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा उसको दबा के। एंड हाँ, जाते जाते अगर आप ये वाला बिल्ड अपने लिए करवाना चाहते हो तो आप मेरी इंस्टाग्राम ID पे मैसेज कर सकते हो, जो कि है टेक कम्युनिटी इंडिया। एंड इस वाले बिल्ड में भाई शिपिंग कॉस्ट इंक्लूड नहीं हुई है, तो अगर आप मेरे से बिल्ड करवाओगे तो आपको भाई शिपिंग कॉस्ट भी पे करना पड़ेगा। सो बस गाइस आज की वीडियो में इतना ही था। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो भाई वीडियो को लाइक जरूर कर देना। एम करते हैं इस वाले वीडियो पे ओनली 2000 लाइक्स का, तो यार 2000 लाइक यार कुछ ज्यादा नहीं है आप लोगों के लिए, मुझे पता है आप लोग आराम से करवा दोगे। सो बस मैं भी मिलूंगा अपने नेक्स्ट वीडियो में किसी और नए दिन किसी और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, मचाते रहो।